So hello everyone and welcome back once again to the session of PIB Current Affairs, where we are going to discuss some more questions from the PIB news which are relevant for all the government exams. Alright, so let's begin with the session. But before we begin guys, let me clarify this one thing. So many students are confused regarding this, that why do we have only 14-15 videos in a month of PIB. 14-15 videos hoti hai PIB ke ek mahine mein. तो क्या रेस्ट ऑफ द डेज की न्यूज़ कवर नहीं होती है? बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मेरे से पूछा है, बट दिस इज नॉट लाइक दैट. लेट मी टेल यू दिस, ऑन मंडे द वीडियो ऑफ मंडे कवर्स द न्यूज फ्रॉम फ्राइडे सैटरडे एंड संडे फ्रॉम पीआईबी. वेडनेसडेज वीडियो कवर्स द न्यूज फ्रॉम मंडे एंड ट्यूजडे एंड द फ्राइडेज वीडियो कवर्स द न्यूज फ्रॉम वेडनेसडे एंड थर्सडे. सो दिस वे whole month is covered through these 14 or 15 sessions. All right, daily PIB current affairs videos are not required because the news are not enough in the PIB ki hum uske liye daily videos conduct kare. Alternate videos are enough for covering the whole month PIB news. All right, so aisa kuch bhi nahi hai ki aapko 14 din ki videos mil rahi hain ya 15 din ki mil rahi hai. You are getting the whole month coverage of PIB through these 14 and 15 videos, and kis tarike se yahan maine aapko bata diya. All right, now let's begin with the session. But before we begin, if you are coming here for the first time, do subscribe to the channel and press this bell icon. You can also join this Telegram group. Here you will get the PDF of this session and you can also ask your questions here. You can also follow me here. Here also you can ask anything related to examinations. All right, aur yahan pe yaar unti seedhi cheeze mat poocha karo, theek hai? To usme kya hota hai ki jo genuine doubts hote hain wo reh jate hain. So please I request ki ulti seedhi cheeze yahan pe mat poocho. कि एग्जाम का नोटिफिकेशन कब आएगा, हाउ वुड आई नो कि एग्जाम का नोटिफिकेशन कब आएगा, राइट? एक्सपेक्टेड हो सकता है, वो मैं बता सकता हूँ, वो तो मैं आपको वीडियोस में बताता भी रहता हूँ. ऑलराइट, इसमें आप अपने डाउट्स वगैरह पूछ सकते हो. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन विच सेज यूनियन कैबिनेट हैज अप्रूव द कॉन्टिन्यूएशन ऑफ स्कीम ऑफ बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड मैनेजमेंट टिल 31st March 2026. द क्वेश्चन इज वॉट इज द टोटल आउटले ऑफ एक्सटेंडेड स्कीम. Now remember, we don't have to go into the details of this particular scheme because that is not so much important scheme. ये कोई बहुत ज़्यादा important scheme नहीं है. If I talk about the RBI exam or NABARD exam, right? We just have to focus on this particular question कि इसको extend किया गया है and what is the total outlay for the extended period and till when it is extended? 31st March 2026, which means up to the financial year 2026 इसको extend कर दिया गया है. Right? So remember, the union cabinet has approved the extension of border infrastructure and management scheme for a period of 5 years starting from this financial year to financial year 2026, and as the name suggests, the objective of this scheme is to improve the border infrastructure. Jo hamara border ke aas paas ka infrastructure hai usko improve karna iska objective hai. And for the extended period, the total outlay will be how much? 13,020 crore rupees ka total outlay hoga. Alright, so इतना ही काफी है, इससे ज्यादा डिटेल में मत जाना, देर इज नो नीड. सो देयर फॉर गाइज द करेक्ट आंसर विल बी वॉट? रुपीज 13,020 crores. ऑप्शन ए विल बी द करेक्ट आंसर. ऑलराइट, नाउ मूविंग अहेड टू क्वेश्चन नंबर टू. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद रिस्पेक्ट टू नेशनल मीन्स कम मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, इज इट अ न्यू स्कीम? वाई वी आर डिस्कसिंग अबाउट इट? क्या ये कोई नई स्कीम है? नहीं, ये कोई नई स्कीम नहीं है. इट इज ऑलरेडी अंडर इंप्लीमेंटेशन सिंस द ईयर 2008. सो वी आर डिस्कसिंग इट बिकॉज द गवर्नमेंट हैज एक्सटेंडेड इट फॉर अ पीरियड ऑफ अगेन 5 years. ऑलराइट, सो द यूनियन कैबिनेट हैज एक्सटेंडेड द नेशनल मीन्स कम मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम फॉर अ पीरियड ऑफ 5 years, दैट इज फ्रॉम दिस फाइनेंशियल ईयर 21-22 टू फाइनेंशियल ईयर 2025-26. और अभी फाइनेंशियल ईयर 22 ही चल रहा है, फाइनेंशियल 23 1 अप्रैल से स्टार्ट होगा. ऑलराइट, आई होप यू ऑल नो दिस. Now talking about the scheme, so the objective hame naam se hi clear hai, we should focus on the name and we can easily derive the objective from the name itself. Jo uska naam hai usi se hum uska objective pata chal sakta hai. Scholarship scheme hai, that is clear. Okay, now the thing is, scholarship kisko mil raha hai, theek hai? Which category of students are getting scholarship under this particular scheme, that is the important question. All right, so scholarships are awarded to meritorious students of economically weaker sections. So if a student wants to have a scholarship under this scheme, then he should belong to economically weaker class. All right,
to arrest their dropout at class 8 and encourage them to continue their education at secondary stage. ज़्यादातर dropouts ऐसा देखा जाता है कि class 8 के आसपास बहुत ज़्यादा dropout होता है. So to reduce that dropout, this scholarship is provided to the meritorious students. ठीक है, meritorious students of economically weaker sections. Alright. It was launched in the year 2008 and it is being implemented by Ministry of Education, which is headed by Mr. Dharmendra Pradhan, who is also the Minister of Skill Development and Entrepreneurship. Now talking more about this scheme. Now, अब इन्होंने कह दिया meritorious student, तो कौन से meritorious student and is there any income ceiling of the family? Yes, there is an income ceiling. And what is that? The annual income of family from all the sources should not exceed rupees 3.5 lakh per annum. 3.5 lakh से ज्यादा नहीं होना चाहिए. Only then the student will get the scholarship. The minimum percentage in the class 7th should be not less than 55%. 55% से कम नहीं होना चाहिए. तो आप देख सकते हो कितने कम percentage पे भी government is providing scholarship. 55% कुछ भी नहीं होता है. And student should be studying in government, government-aided and local body schools. ठीक है, private school के students के लिए ये scholarship नहीं है. Because if a student is studying in private school, which means that उसके जो parents हैं, they are well enough to afford the education of their child. Amount of scholarship rupees 12,000 per student per annum is provided, which means 1,000 per month. And number of scholarship कितनी दी जाती है, एक साल में 1 lakh. In 1 year, 1 lakh scholarship is provided under this particular scheme. And for the extended period, the total outlay is how much? 1870 crores. ठीक है, छोटी मोटी बातें करते नहीं है, बड़ी बड़ी बातें होती हैं, 1000 crore, 1 lakh crore. बट अगेन मुझे नहीं समझ में आता कि ये पैसा इतना ज्यादा कहाँ है और किस तरफ लगाया जाता है. ठीक है, हम डेवलप कर रहे हैं एंड 1947 से लेके अभी तक काफी ज्यादा डेवलपमेंट हुई है, मैं ये नहीं कहूंगा, बट आई वुड से कि देर इज अ मोर स्कोप ऑफ डेवलपमेंट. तो वो जो मोर स्कोप है ना, वो ये पैसा एक्चुअली में सही जगह पे नहीं पहुंचता है, इस वजह से वो अभी भी बहुत सारा स्कोप है. स्कोप तो देखो हमेशा रहता है, बट यस अभी भी हम सब जानते हैं कि ये जो पैसा गवर्नमेंट से निकलता है वो सही जगहों पे नहीं पहुंच रहा है. ठीक है, एंड इसके लिए आप जो हमारे आप लोग जो है जो कल को जॉब ज्वाइन करेंगे या किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में काम करेंगे, आईएएस बनेंगे, आईपीएस बनेंगे, आरबीआई में जाएंगे, नबार्ड में जाएंगे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि इस पूरे रिसोर्स को अच्छे से एलोकेट किया जाए और जहाँ पे भी जितना लगना चाहिए उतना लगे. करप्शन मत करना यार, करप्शन का जो पैसा होता है वो कभी भी फलता नहीं है, ध्यान रखना. ठीक है, आज तुम 1 रुपए का करप्शन करोगे 4 रुपए निकलेंगे. ठीक है, 4 गुना निकलता है. Alright, so now let's come back to the question. So you have to identify the correct statement. It was launched in 2014. नहीं, सब कुछ 2014 में नहीं हुआ है, पहली बात तो ध्यान रखो. ठीक है, कुछ लोगों का हमारे देश में मानना है कि सारी चीजें 2014 के बाद से शुरू हुई है, बट इट इज नॉट लाइक दैट, क्योंकि हमारे देश 1947 में आजाद हुआ था और उसके बाद से आज तक बहुत बढ़िया चल रहा है. ठीक है, और आगे भी बढ़िया चलता रहेगा, चाहे कोई भी सरकार हो, एक्स हो, वाई हो, जेड हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. Alright. Rupees 12,000 per student per annum is provided at scholarship. This is absolutely correct. And the scheme has been extended till financial year 2026. Ye bhi sahi hai. So only 2 and 3 should be the correct answer. Option B. Moving ahead to question number 3. What is the cutoff date for enrollment under PM CARES for children scheme? PM CARES for children scheme. I hope you all must have heard about this. PM CARES for children. It was launched for those children who have lost both their parents due to COVID-19 pandemic, and to provide the comprehensive support for comprehensive development of such children, this scheme was launched by the government in the year 2021. Last year, it launched hui hai. So the cutoff date has been extended. Earlier, the cutoff date to get enrollment, cutoff date, or you can say the maximum date, the last date. All right. Earlier, it was 22nd February 2022. Now it has been extended to 28th February 2022. तो 4-5 दिन का ही बढ़ोतरी हुआ है, ज्यादा हुआ नहीं है, 6 दिन का हुआ है. Alright, so the news is that the government has extended the enrollment date for PM CARES for children till 28th February 2022. And now since this is in news, then it is our duty to discuss about this. ये हमारी responsibility है कि हम इसकी discussion कर ले. ठीक है, क्योंकि ऐसे ही चीजें exam में पूछी जाती है. अब ये news में आया है तो definitely एग्जामिनर को दिख जाएगा कहीं ना कहीं, तो उसके दिमाग में चमक जाएगा कि यस आई शुड आस्क दिस क्वेश्चन. ऑलराइट, सो ऑब्जेक्टिव इज द कॉम्प्रिहेंसिव केयर ऑफ चिल्ड्रन हु हैव लॉस्ट देयर पेरेंट्स ड्यू टू कोविड.
ठीक है, कोविड की वजह से जिन्होंने अपने पेरेंट्स खो दिए हैं उनका कॉम्प्रिहेंसिव केयर डेवलपमेंट सपोर्ट लॉन्च है 2021 एंड इट इज बीइंग इंप्लीमेंटेड बाय मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट हेडेड बाय स्मृति ईरानी। हर लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी इज अमेठी एंड जहां से उन्होंने राहुल गांधी को हराया था ऑफकोर्स। एलिजिबिलिटी, ऑल चिल्ड्रन बिलो 18 ईयर्स ऑफ एज हु हैव लॉस्ट बोथ पेरेंट्स, सर्वाइविंग पेरेंट्स एंड लीगल गार्जियन और अडॉप्टिव पेरेंट्स, मतलब अगर उनका कोई भी पेरेंट आज की डेट में जिंदा नहीं है, कोई भी लीगल गार्जियन जिंदा नहीं है, देन द चाइल्ड विल बी एलिजिबल, विल गेट बेनिफिट अंडर दिस पर्टिकुलर स्कीम। नाउ वॉट आर दी सपोर्ट दैट विल बी प्रोवाइडेड अंडर दिस पर्टिकुलर स्कीम। सो नंबर वन, देर विल बी अ फिक्स डिपोजिट इन द नेम ऑफ चाइल्ड वर्थ रुपीज 10 लाख। ठीक है, एक फिक्स डिपोजिट 10 लाख रुपए का बच्चे के नाम पे करा दिया जाएगा। ठीक है, एंड आफ्टर अटेनिंग द एज ऑफ 18 इयर्स अ मंथली फाइनेंशियल सपोर्ट और स्टाइपेंड विल बी प्रोवाइडेड टू द चाइल्ड एंड ऑन अटेनिंग 23 इयर्स ऑफ एज द लमसम अमाउंट जो भी बचेगा द चाइल्ड विल गेट दैट अमाउंट। ऑलराइट, नंबर टू, फॉर चिल्ड्रन बिलो 6 इयर्स ऑफ एज सपोर्ट विल बी प्रोवाइडेड थ्रू द आंगनवाड़ी सेंटर्स लाइक हेल्थ चेकअप्स हो जाएगा या न्यूट्रिशन सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाएगा, ऑल दीज थिंग्स विल बी प्रोवाइडेड थ्रू द आंगनवाड़ी सर्विसेज। नाउ स्कूल एजुकेशन की बात करें, सो फॉर चिल्ड्रन अंडर 10 इयर्स एडमिशन विल बी प्रोवाइडेड इन द नियरेस्ट केंद्रीय विद्यालय और एनी गवर्नमेंट स्कूल ऑल्सो और एनी गवर्नमेंट एडेड स्कूल एंड ऑल्सो द एडमिशन कैन बी प्रोवाइडेड इन प्राइवेट स्कूल्स ऑल्सो, बट इन द केस ऑफ प्राइवेट स्कूल द फीस विल बी एज पर द राइट टू एजुकेशन नॉर्म्स एंड दैट फी विल बी पेड बाई द पीएम केयर्स, जो पीएम केयर फंड था वो उसको पे करेगा। ऑलराइट, नाउ स्कूल एजुकेशन फॉर चिल्ड्रन बिटवीन 11 टू 18 इयर्स सेम प्रोविजन। ठीक है, एडमिशन विल बी प्रोवाइडेड इन एनी सेंट्रल गवर्नमेंट रेजिडेंशियल स्कूल सच एज सैनिक स्कूल हो गया, नवोदय विद्यालय हो गया एंड ऑल्सो इन एनी प्राइवेट स्कूल ऑल्सो द एडमिशन कैन बी प्रोवाइडेड, बट इन दैट केस ऑल्सो प्राइवेट स्कूल अगर होगा तो द फी विल बी पेड बाय द पीएम केयर्स एज पर द राइट टू एजुकेशन नॉर्म्स। ऑलराइट, मूविंग अहेड, सपोर्ट फॉर हायर एजुकेशन विल ऑल्सो बी प्रोवाइडेड इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशनल लोन्स एंड द इंटरेस्ट फॉर दोज लोन्स विल बी पेड बाय द पीएम केयर्स। जो एजुकेशन लोन चाइल्ड को मिलेगा उसका जो इंटरेस्ट होगा दैट विल बी पेड बाय द पीएम केयर्स। ठीक है, तो काफी अच्छी स्कीम है और बहुत ही विजनरी स्कीम मैं कहूंगा इसको, क्योंकि कोविड पैंडेमिक में हम सब जानते हैं बहुत सारा लॉस हुआ है, तो उसको ऐसे बच्चों को सपोर्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है जिन्होंने अपने पेरेंट्स को खो दिया है। ऑलराइट, एंड दैट दिस स्कीम, फॉर दैट दिस स्कीम इज आई वुड से अ लैंडमार्क स्कीम ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। सो नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन देन। सो व्हाट इज द कट ऑफ डेट नाउ? इट्स 28 February 2022। ऑप्शन बी विल बी द करेक्ट आंसर। मूविंग अहेड टू क्वेश्चन नंबर 4, Which of the following public sector has been awarded the most dependable public sector in India by SOCHEM? ठीक है, so you have to remember two things here. Which organization has awarded this organization as the most dependable public sector? So which has awarded? SOCHEM has awarded. ठीक है, and who has been awarded? It is Coal India Limited. So Coal India Limited has been awarded the most dependable public sector in India by SOCHEM. All right. In talking about CIL, so remember it is a Maharatna company. It is a Maharatna company under Ministry of Coal. Under Ministry of Coal, headed by Prahlad Joshi. And it is headquartered in Kolkata. And Mr. Pramod Agarwal is the CMD of CIL. Alright. So option C is the correct answer. And the last question for today, question number 5. For which scheme? Ministry of Rural Development, headed by Mr. Giriraj Singh. Giriraj Singh has launched a dashboard for stringent monitoring of the implementation of the scheme. कौन से स्कीम के लिए एक डैशबोर्ड लॉन्च हुआ है? वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन, नो नीड टू गो इनटू द डिटेल्स। दिस डैशबोर्ड इज जस्ट फॉर मॉनिटरिंग द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द स्कीम। ऑलराइट, एंड इट इज प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। यू कैन ऑल्सो सी इन दिस पिक्चर पुट हियर, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण इज द करेक्ट आंसर। एंड व्हाट इज द लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ गिरिराज सिंह? बेगूसराय। ऑलराइट, बेगूसराय ऑफ कोर्स इज इन बिहार, जहां से कन्हैया कुमार को हराया था उन्होंने। सो दैट्स इट फॉर द सेशन टुडे गाइस, आई होप ऑल द क्वेश्चंस आर क्लियर एंड विद दिस ऑल द पेंडिंग न्यूज, जो भी पेंडिंग न्यूज थी वो सारी कवर्ड हो चुकी है एंड फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स द सेशन विल बी कंडक्टेड ऑन इट्स शेड्यूल्ड टाइम, ऑन इट्स यूजुअल टाइम, दैट इज मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे एट 8 AM। ऑलराइट, सो थैंक यू सो मच, गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस।